लो जी, सबका साथ सबका विकास की बारी आ गई। सोना मत खरीदो, चांदी मत खरीदो, पेट्रोल कम इस्तेमाल करो, डीजल कम इस्तेमाल करो, गैस कम इस्तेमाल करो, खाने का तेल कम इस्तेमाल करो। अब कल को ये भी कहेंगे जी खाने का तेल इस्तेमाल क्या करना है, पानी से रोटी पानी में सब्ज़ी पकाओ, और सब्ज़ी भी क्यों पकानी, चटनी रोटी खाओ, और गैस का इस्तेमाल तो करो ही मत, लकड़ियों से चूल्हा जलाओ। कल को ये होगा। लेकिन राजा साहब 7 दिन के लिए जाएंगे घूमने, 800 करोड़ के प्लेन में जाएंगे घूमने के लिए। हाँ, 8 करोड़ की गाड़ी में घूमेंगे, रोड शो करेंगे। जनता के लिए सारी पाबंदियाँ हैं। भारतीय जनता पार्टी को चुनने का खामियाजा देश भुगत रहा है। सारी दौलत इन लोगों ने ऐसे लोगों पे लुटा दी जो देश को लूट के भाग गए और बीजेपी अपने हिस्से का चंदा दे के और राजनीतिक पार्टियों को चले गए। अब कौन रोक सकता है? जब उन्होंने आपत्ति दे दी राजनीतिक पार्टियों को तो भाग गए विदेश की। कौन देश का मालिक है? कोई भी नहीं है। आज देश के बारे में सोचने वाला कौन है? सुप्रीम कोर्ट भी सोचने वाला नहीं है, पॉलिटिशियन तो बिल्कुल सोचने वाले हैं ही नहीं। कुछ होंगे अच्छे लोग भी, लेकिन सारे नहीं हैं। और बिजनेसमैन तो सोचता है कि बिजनेस मैं कर लूँ, इस देश को लूट के खाई जाऊँ और बिल्कुल ख़त्म कर दूँ, इसको विदेश भाग जाऊँगा। और करोड़पति लोग लाखों की संख्या में हर साल विदेश भाग रहे हैं। गरीब जनता का हाल बुरा है। अब मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में आटा दाल चावल भी महंगा हो जाएगा और भूखमरी फैलेगी बुरी तरीके से देश में, और आम आदमी का जीना मुश्किल हो जाएगा। ये गारंटी की बात है, आप सब लोग लिख लीजिए। जब मूलभूत ज़रूरतों को भी मना कर दिया कि जी शादी मत करो, अरे भाई शादी क्यों नहीं करेंगे? शादी में चांदी मत दो, सोना मत दो, क्यों? तुम तो कहते थे देश की अर्थव्यवस्था बहुत अच्छी है, हम कितने ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी बन गए हैं। इतने ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी कहाँ गई तुम्हारी? तीसरे नंबर का देश कहाँ गया? 10वें नंबर पे पहुंच गया, 20वें नंबर पे पहुंच गया। है कोई जवाब देने वाला देश को? देश की जनता जो खून के आंसू रो रही है, बस एक ही काम आता है इनको, इनके इलेक्शन को जीत लो और देश को लूट लो। फिर अगर नहीं लूटा होता तो देश आज अच्छी स्थिति में होता। ये कहने की नौबत नहीं आती कि खाने का तेल जो है कम इस्तेमाल करो, पेट्रोल कम इस्तेमाल करो। पहले कभी